अब मैं बड़ा हो गया हूँ, माँ बाप की क्या जरूरत। एक दिन वो अकेला जंगल में निकल गया, रास्ता भटक गया, डर गया और रोने लगा। तभी उसकी माँ आई और उसे गले लगा लिया। माँ बाप डांटते हैं लेकिन हमेशा हमारे साथ खड़े रहते हैं। उनका प्यार दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है। दोस्तों, अपने माता पिता को कभी हल्के में न लें, क्योंकि जब वे आपके साथ होते हैं तो हर जंगल भी घर जैसा लगता है। और हाँ, अगर बात आपके दिल को छू गई है तो निश्चित रूप से लाइक, फॉलो और शेयर करें।